हम लोग अभी ये से देखने के लिए का गए थे। मशीन है ये सैमसंग का डेटन का इन्वर्टर मॉडल ऐसी है। इसका कंडेंसर लीकेज हो चुका है। गैस पहले भी लीकेज हुआ था, उसको रिपेयर किया था, लेकिन बार बार लीकेज हो रहा है। अभी इसको कंडेंसर को चेंज करना पड़ेगा।